अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो हमारे पास लैपटॉप है एचपी का, इसका मॉडल है HP DA0007NX। इसको हमने अपग्रेड करना है। इसके अंदर हमने HDD की जगह पे SSD हार्ड डिस्क लगानी है। तो इसको अपग्रेड करने के लिए आपने सबसे पहले इसका जो है ऊपर और नीचे रबर, इनको रिमूव करना है। इसके नीचे स्क्रू लगे हुए हैं, वो स्क्रू रिमूव करेंगे तो फिर जो आप इसका बैक कवर को इजीली रिमूव कर सकते हैं। और ये जो इसके अंदर HDD हार्ड डिस्क लगी है, इसकी जगह पे हम 512 SSD हार्ड डिस्क लगाएंगे। ये देखिए, ये जो रबर था उसको हमने निकालने के बाद उसके नीचे स्क्रू लगे हुए थे। तो आपने क्या करना है, रबर को रिमूव करना है। उसके बाद इसका जो स्क्रू है उसको रिमूव करना है। उसके बाद जो कवर है उसको रिमूव करना है। अभी हम इसके अंदर 512 मैक्रो डिजिट का SSD हार्ड डिस्क फिक्स करेंगे। इसके अंदर HDD जगह ये हमने SSD लगा दिया और इसके अंदर M2 का ऑप्शन भी है। आप इसके अंदर M2 भी जो है हार्ड डिस्क लगा सकते हैं। ये देखिए, ये जो बैटरी के लेफ़्ट साइड पे है वो M2 है, वहाँ आप M2 भी हार्ड डिस्क लगा सकते हैं। और इसमें रैम लगाने के लिए भी एक स्लॉट बाकी है। आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।